गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, वेलकम टू संत माइकल्स एकेडमी विद योर ई लर्निंग क्लास ऑफ कंप्यूटर स्टैंडर्ड 5। टुडे आई विल स्टार्ट विद द फर्स्ट चैप्टर मेमोरी एंड स्टोरेज। फर्स्ट बाइट्स एंड बिट्स एंड बाइट्स। बिट्स एंड बाइट्स ऑल द थिंग्स यू से इन अ कंप्यूटर लाइक द साउंड्स, पिक्चर्स, graphics, numbers and text are computer data storage as 0s and 1s in memory. Each 0 or 1 is called a bit. It has been a drive from a binary digit. Suppose your data ABC text numericals and structures. For the computer data, binary number 0110101100, it's a computer data. 0 means is equal to 1 bit, 1 is equal to 1 bit, 0110110 is equal to 1 byte. Next, have you ever wondered how a computer is storing these bits in this memory? Well, the computers are electronic machines where the electricity flow through a switch. We use a binary coding systems that have a 0s and 1s, where a 0 represents off and 1 represents is on. If the switch is on, that is a way of computer data is one, the electricity flow. If the switch is off, that is when the computer data is zero, the electricity does not flow. If you remember, the evaluation of computer intelligent vacuum tubes were used for a switch, later the transistors, and then our integrated circuits. Later the silicon chips was developed that has a million of switch in the smaller cell, same as that of file nails. One of the bits can be recognized as one switch. Bits can be grouped together into a large chunks to represent our data. 0 is equal to 1 bit, 1 is equal to 1 byte, 0110101 is the 1 byte. 1 bit, the 8 bits together is called a byte. A byte is represented as a 8 switch. A byte can represent a different kinds of the data such as the number, letter, etc. The largest decimal enter that can be a storage in 1 byte is a 255. Computers use many bytes to store a bigger number. A computer uses a single byte for a single characters. But what is a complications of the bytes for each characters? The American Standard Code for Information Interchange, ASCII, means American Standard Code for Information Interchange, is a standard by the US government and it is used in a many computer. The ASCII 8 code use a 8 bytes for each characters and can represent 256 different characters. For example, a letter A is represented by 0100001. A letter is represent of 0100001. When you type A on the keyboard, the circuits when the keyboard or computer convert A to the corresponding bytes, A is equal to 0100001. Pictures are of pixels. What is the pixel? The pixels, the pictures of a simple graphic are represented as a guard of a
structures, elements is also known as a fixtures. A byte represents a single pixel. A picture is stored as a thousand of bytes, where each byte represents a pixel. So bits and bytes. Bits and bytes का मतलब होता है. तो कंप्यूटर के सबसे छोटे यूनिट को हम क्या कहते हैं? बिट्स कहते हैं. और इसके एट डिजिट्स को मिलाकर के क्या बनता है? बाइट्स बनता है. बिट्स मतलब होता है बाइनरी नंबर, जो जीरो से लेकर के वन होता है, और उससे जब ज्यादा बढ़ता है जीरो से एट जो होता है वो हमारा बाइट्स होता है. जीरो का मतलब होता है कंप्यूटर में, या जीरो का मतलब होता है सिस्टम में, कि जैसे ही हम पावर को ऑफ करते हैं तो कंप्यूटर के पास मैसेज जाता है कि अब हमारा सिस्टम ऑफ हो गया. जैसे ही ऑन करते हैं तो वो ऑन का मतलब होता है उसके पास इनको डाटा जाता है वन, यानी कंप्यूटर ऑन हो गया. क्योंकि कंप्यूटर क्या है? हमारा एक इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है. और इसमें ये जो कोडिंग होता है वो जीरो से लेकर के वन तक में कोडिंग किया जाता है, जिसे हम बाइट कहते हैं. और जीरो से लेकर के जो एट तक होते हैं उसको हम बाइट्स कहते हैं. फिक्सर्स का मतलब होता है अमेरिका ने ASCII, एक अमेरिकन स्टैंडर्ड कोड फॉर ऑल इंफॉर्मेशन इंटरचेंज को लॉन्च किया, जो US गवर्नमेंट ने प्रोवाइड किया. इसमें आपको टोटल 8 बाइट होते हैं, और जो आपको टोटल 256 डिफरेंट कैरेक्टर्स को रिप्रेजेंट करते हैं. सपोज अगर ए है, ए कैरेक्टर को हम टाइप करते हैं तो उसका कोडिंग होता है 01000001. तो वो ए टाइप हमारा सिस्टम में होता है, क्योंकि कंप्यूटर जो है वो हमारा सिर्फ कोडिंग को समझता है और वो हमें टेक्स्ट के रूप में प्रेजेंट करता है. फिक्सर्स, जैसे हम पिक्चर्स को क्लिक करते हैं तो उसको हम फिक्सर्स के नाम से जानते हैं. जैसे आपने स्मार्टफोन देखा होगा, स्मार्टफोन को जब हम परचेस करने जाते हैं तो उसमें कैमरा होता है. हम पूछते हैं कि इसका कैमरा की क्वालिटी कितने पिक्सल्स की है, ठीक है? तो वो पिक्सल्स होता है जो आपको एक फोटो खींचने के लिए थाउजेंड्स ऑफ पिक्सल्स का यूज करना पड़ता है. यही यहाँ दिया हुआ है, पिक्चर्स ऑफ और सिंपल ग्राफिक आर रिप्रेजेंट एज अ गाइड ऑफ अ पिक्चर्स एलिमेंट्स इज अ शॉर्ट नोन एज अ पिक्सल्स. अ बाइट्स रिप्रेजेंट अ सिंगल पिक्सल्स. अ पिक्चर इज स्टोरेज एज अ थाउजेंड्स ऑफ बाइट्स, वेयर ईच बाइट्स रिप्रेजेंट अ पिक्सल्स. The storage unit of the memory are. The storage unit of the memory are. Unit होता है जिसे हम बोलते हैं byte. Byte means होता है binary digit. A binary digit has either 0 or 1, showing off or on state. Byte जो है binary number, सिर्फ हमारे system को 0 और 1 present करता है, जो हमारे system को on और off करने का message पहुंचाती है. Nibble. A group of 4 bytes is called a nibble. आपको जो निबल होता है, जो चार के ग्रुप में होते हैं, उसे हम क्या कहते हैं? चार फोर बिट्स के ग्रुप के को हम क्या कहते हैं? निबल्स कहते हैं. बाइट जो होता है, अ ग्रुप ऑफ 8 बिट्स इज कॉल्ड अ बाइट. बिट के 8 ग्रुप को हम क्या कहते हैं? बाइट कहते हैं, ठीक है? इट इज द स्मॉलेस्ट यूनिट ऑफ डाटा. और यह कंप्यूटर का सबसे छोटा डाटा होता है. वर्ड नेक्स्ट आता है हमारा वर्ड यूनिट. अ ग्रुप ऑफ fixed number of the bytes processed as a unit is called a word. It a different from one computer system to another, but is a fixed for each computer. The words size or words length varies from 8 or 96 bytes. Word जो होता है वो हमारा 8 से लेकर के 96 byte के group में होता है. कुछ हमारे यूनिट्स आते हैं, ठीक है? Here is a table showing the units of the computer memory measurement. Some of the higher storage unit are. कुछ हमारे कंप्यूटर में यूनिट्स होते हैं जो काफी हायर होते हैं. जैसे यहाँ यूनिट है किलोबाइट, जिसको हम नाम से जानते हैं KB. दूसरा आता है हमारा मेगाबाइट, जिसे हम MB के नाम से जानते हैं. गीगाबाइट मतलब होता है GB. टेराबाइट मतलब होता है TB. एंड पेटाबाइट मतलब होता है PB. तो सबसे पहले हमारे सिस्टम में, जब हमारा सिस्टम
सिस्टम डेवलप किया, या आपने देखा होगा कि हम अपने सेलफोन में स्मार्टफोन में मेमोरी कार्ड लगाते हैं, या हम कोई पिक्चर्स को नेट पे हम जब सर्फिंग करते हैं तो हमारा कोई पिक्चर्स होता है जिसे हम डाउनलोड करते हैं, तो वो देखिएगा आपका उसकी लेंथ, उसकी कैपेसिटी, उसकी प्रॉपर्टीज दिखाती है केबी में, तो वो सबसे छोटी यूनिट होती है केबी की। उसके बाद हम देखेंगे कोई हम छोटा सा स्मॉल वीडियो बनाते हैं तो वो हमारा क्लिप्स होते हैं, वो हमारा क्या होता है एमबी में होते हैं। जब हम बहुत हायर ग्राफिक्स के कोई वीडियो को डाउनलोड करते हैं तो वो हमारे जीबी में होता है, 1 GB होते हैं, 2 GB होते हैं। अगर उस जीबी से बहुत ज़्यादा हम कोई चीज़ चाहिए कैपेसिटी के लिए डिवाइस चाहिए तो हमारा टेराबाइट होता है, जिसे हम शॉर्ट फॉर्म में टीवी के नाम से बताते हैं, जो आपको बड़े बड़े से डिवाइस होते हैं, ठीक है। और उससे बहुत अधिक डाटा हमको स्टोर करने के लिए हमको टीवी चाहिए होता है, जिसे हम आपको पेटाबाइट के भी नाम से जानते हैं। तो कंप्यूटर में सबसे पहले छोटे से यूनिट आया जिसे हम कहते हैं केबी। तो ये हम जैसे फोटो क्लिक करते हैं तो पहले बहुत पहले जब कंप्यूटर डेवलप हुआ उसकी कैपेसिटी को जब डेवलप किया गया, इसको स्टोरेज कैपेसिटी को डेवलप किया गया, तो सबसे पहले आया हमारा केबी, यानी जिसे हम बोलते हैं किलोबाइट। तो सबसे पहले अगर हम एक सिंपल लैंग्वेज में समझें तो हमारे पास सबके पास सेलफोन है, स्मार्टफोन है, तो जब स्मार्टफोन डेवलप हुआ तो सबसे पहले हमारा मल्टीमीडिया फोन आया। तो मल्टीमीडिया फोन में एक कैमरा आता था जिसमें वीजीए कैमरा होता था, जिसे हम कोई पिक्चर क्लिक करते थे तो वो पिक्चर हमारा केबी में हुआ करता था। जब हम उसे कोई रिकॉर्डिंग करते थे तो वो वीडियो हमारा कुछ एमबी में होता था। उसके बाद धीरे धीरे डेवलपमेंट होते गया, मेमोरी कार्ड स्टोरेज कैपेसिटी बढ़ते गए, बहुत सारे जिसे हम एसडी कार्ड के नाम से जानते हैं, जो हमारे सेलफोन में लगता है एसडी कार्ड होता है, ठीक है। उसके बाद आपको फ्लैश मेमोरी आता है, जैसे पेन ड्राइव हो गया, ठीक है, हार्ड डिस्क हो गया, सीडी हो गया, डीवीडी हो गया, ये सब में हम स्टोरेज बढ़ने लगे और जिसमें हम अपने कोई भी डाटा को अधिक से अधिक सेव करना शुरू कर दें। उसके बाद आया एमबी। तो एमबी में हम क्या करते हैं, जैसे पिक्चर होता है, आज के डेट में हम अपने स्मार्टफोन से अगर एक फोटो क्लिक करते हैं तो फोटो की प्रॉपर्टीज जो होती है वो एमबी में होती है, अगर हम उसे वीडियो बनाते हैं तो वो जीबी में होती है, उसकी ग्राफिक काफ़ी क्लियर होती है, जिसको हम पिक्सल्स भी कहते हैं, जिसमें कई थाउजेंड्स ऑफ आपको बाइट जो होते हैं इंक्लूड होते हैं, और वो जा कर के हमारा एक अच्छा खूबसूरत सा ग्राफिक्स रिप्रेजेंट करते हैं, तैयार करते हैं, जिसे हमें देखने में अच्छा लगता है। यह होता है किलोबाइट से केबी है, 1 KB इक्वल टू क्या होता है 1024 बाइट्स होते हैं, मेगाबाइट इज और टीबी एमबी होता है 1 MB इक्वल टू 1024 केबी, गीगाबाइट इक्वल टू यानी जीबी 1 GB इक्वल टू 1024 एमबी, टेराबाइट 1 TB इक्वल टू 1024 जीबी एंड पेटाबाइट्स 1 PB इक्वल टू 1024 टीबी, यानी इसका मतलब होता है 1 KB यानी आपको 1 KB कितने को मिलाकर के बनता है, तो 1024 बाइट्स को मिलाकर क्या बनता है 1 KB बनता है, 1024 किलोबाइट्स को मिलाकर के क्या बनता है 1 MB बनता है यानी मेगाबाइट बनता है, 1024 एमबी को मिलाकर के क्या बनता है 1 GB यानी 1 GB बनता है, 1024 जीबी को मिलाकर के क्या बनता है 1 TB बनता है यानी टीबी बनता है, और 1024 टीबी इक्वल टू क्या होते हैं 1 PB होता है यानी 1 TB होते हैं। तो ये था हमारा कंप्यूटर के कुछ यूनिट्स हो गए, उसकी यूनिट्स कैपेसिटी हो गई और उसका स्टोरेज के बारे में हो गया, पिक्सल्स किसे कहते हैं, बाइट्स क्या होते हैं, बिट्स क्या होते हैं, ठीक है, बाइनरी नंबर क्या होता है, ठीक है, और उसके बाद हमारी यूनिट एंड उसकी कैपेसिटी क्या होती है। नेक्स्ट आता है हमारा प्राइमरी मेमोरी एंड सेकेंडरी मेमोरी। कंप्यूटर में जब भी देखिएगा तो कंप्यूटर में 2 मेमोरी होते हैं, एक प्राइमरी मेमोरी होता है, एक सेकेंडरी मेमोरी होता है। अब प्राइमरी मेमोरी कंप्यूटर में नहीं रहे तो हमारा कंप्यूटर वर्क नहीं करेगा, सिर्फ सेकेंडरी मेमोरी के यूज से हम कंप्यूटर को वर्क नहीं करा सकते। कंप्यूटर में इनबिल्ट आपको प्राइमरी मेमोरी देता है जो काफ़ी कॉस्टली होता है, जब आप लैपटॉप या डेस्कटॉप परचेस करने जाइएगा तो आप वहाँ पूछते शॉपकीपर पूछता है आपसे कि आपको मतलब कैपेसिटी कितनी चाहिए, कितना आपको इंटरनल मेमोरी यानी प्राइमरी मेमोरी चाहिए, तो आप बोलते हैं कि हमें 5 GB रैम 500
या वन टीबी रोम चाहिए, ठीक है। ये सारी चीज हमारे प्राइमरी मेमोरी में आती है। प्राइमरी मेमोरी को भी दो पार्ट में डिवाइड किया गया है। फर्स्ट आता है आपको रैम होता है, सेकंड होता है आपको रोम होता है। रैम मीन्स होता है रैंडम एक्सेस मेमोरी, और रोम मतलब होता है रीड ओनली मेमोरी, इज प्राइमरी मेमोरी। तो मेमोरी इज एन इंपॉर्टेंट पार्ट ऑफ अ कंप्यूटर वेयर ऑल द डाटा instructions and our applications are stored. There are two types of computer memory. First, primary memory and secondary memory. The computer memory that can be directly accessed by the computer process is called the main memory. It is also known as a internal memory or a primary memory. Primary memory is used mainly by a CPU. CPU means central processing unit. It holds the data and instructions while processing. It is available as a silicon chip formed by intelligent circuits. Primary memory stores data using a electric signal, thus the faster than a secondary memory. A computer cannot run without a primary memory. Primary memory is again divided into a different types based on the way data gets stored. The different types of the primary memory are: the primary memory is the first, random access memory, yani RAM, read only memory means ROM. The RAM, the random access memory. RAM is the form of an integrated circuit, IC, in the computer. Each of memory sections of a RAM has a server memory cells. Each of memory cells can hold a 1 byte and of data in the forms of the either 0 or 1. RAM loses the information quickly if there is a power failure in the computer. Therefore, is called a voluntary memory in order not to lose the data from a RAM and a unitary power supply UPS is often used with a computer. Primary memory. Computer में primary memory का होना बहुत ही जरूरी होता है। बिना computer में दो memory होते हैं, एक primary memory होता है, एक secondary memory होता है। primary memory आपको silicon chip पे होते हैं, जो काफी आपको work काफी speed से करते हैं, और वो temporary होते हैं। और सेकेंडरी मेमोरी जो होता है वो परमानेंट मेमोरी होता है, ठीक है। तो सिलिकॉन प्राइमरी मेमोरी में सिलिकॉन चिप्स का यूज किया जाता है, जो हम वर्क करते हैं, जैसे हम कोई प्रोसेस करते हैं, जैसे सिस्टम है, हम कीबोर्ड के थ्रू से कोई भी डाटा इन कराते हैं, उसको हम इनपुट करते हैं। जैसे हम कुछ कमांड्स टाइप कर रहे हैं तो वो तुरंत देने के हमारे मॉनिटर पे प्रेजेंट होता है, प्रोसेस करके दिखाता है, तो वो हमारा क्या होता है, प्राइमरी मेमोरी होता है, ठीक है। तो इसी प्राइमरी मेमोरी को भी हम क्या करते हैं, दो भाग में डिवाइड करते हैं। एक होता है हमारा रैम, एक होता है हमारा रोम। तो रैम का मतलब होता है रैंडम एक्सेस मेमोरी। तो रैंडम एक्सेस मेमोरी में होती क्या है कि इसमें इंटीग्रेटेड सर्किट होते हैं, जिस पे हम कोई भी काम करते हैं, कोई भी कमांड डालते हैं, तो ये वहां पे तुरंत रहता है। अगर पावर फेलियर हो जाता है तो ये सडनली इरेज भी हो जाता है। तो पावर फेलियर हो, इसके लिए अगर लाइट इंटररप्ट करे, तो इसके लिए हम क्या करते हैं, यूपीएस भी लगाते हैं, जो हमारे सिस्टम को बैकअप प्रोवाइड करता है, जिससे हम जो वर्क कर रहे हैं तो वो वर्क हमारा किस पे होता है, रैम पे होता है, कि वो लाइट जैसे कटेगा तो क्या होगा, वो हमारा जो भी हमने कमांड टाइप किया या हम जो भी वर्क किया या हमारा जो भी डाटा है वो देन एंड देयर उसी समय इरेज हो जाता है, डिलीट हो जाता है, खत्म हो जाता है। तो वो ऐसा ना हो, इसलिए उसमें हम क्या करते हैं, कंप्यूटर के साथ में यूपीएस होता है, जो हमारा लाइट फेलियर होता है हमें बैकअप सपोर्ट देता है, जिसे हम क्या कर सकते हैं, अपने डाटा को सेव कर सकते हैं, स्टोर कर सकते हैं। तो वो जहाँ वो स्टोर होता है तो वो कहाँ जाता है, तो आता है हमारा रोम, जिसे हम रीड ओनली मेमोरी भी कहते हैं। रोम इज ऑल्सो इज द फॉर्म ऑफ द इंटीग्रेटेड सर्किट। द डाटा ऑन द रोम इज परमानेंट एंड कैन नॉट बी चेंज। रोम इज अ नॉन वॉलंटरी मेमोरी एज और नो डाटा इज अ लॉस इवन व्हेन देयर इज अ पावर फेलियर इन द कंप्यूटर। रोम हैज इंस्ट्रक्शंस that are required to start a computer. The basic input-output systems program in a ROM examine and analyze the various devices attached to
to the computer. When you switch on the computer, the content in a room are all permanent and can or neither be changed or not or deleted. तो आपको होता है RAM में read only memory में जब हम कोई काम करते हैं तो हम इसको save कर देते हैं. Save करने के बाद क्या होता है कि वो उसमें permanent fix हो जाता है. अब power failure भी होता है तो हमारा क्या होता है, वो data हमारा loss नहीं होता है, वो वहाँ पर रहता है. जैसे कि system को on करते हैं तो वहाँ पे वो क्या होता है, फिर से आपको बेसिक इनपुट आउटपुट सिस्टम पे वो वर्क करना शुरू करता है और वो पूरे अपने डिवाइस में सेव हो जाता है. हम जब चाहे उसको खोल करके उसको ओपन करके हम पढ़ सकते हैं और उसमें हम फिर से अपने डाटा को इंक्लूड कर सकते हैं. नेक्स्ट आता है हमारा द डिफरेंस बिटवीन आवर रैम एंड रोम. रैम और रोम में क्या अंतर है, क्या डिफरेंस है. रैम फर्स्ट इट इज नोन एज अ रैंडम एक्सेस मेमोरी. ठीक है, इसे हम रैंडम एक्सेस मेमोरी के नाम से भी जानते हैं. Can be of access randomly at any time in any order and performs any the physical location. हम इसे किसी से randomly कभी भी work कर सकते हैं, किसी भी physical part पे हम location पे जाते हैं. जैसे देखो कि system हम जब on करते हैं तो system पे icons आते हैं desktop पे, वहाँ होता है my computer नाम का एक icons होता है. जब हम उसको open करते हैं तो वहाँ हमारा location होता है, drive होता है, C drive होता है, D drive होता है, E drive होता है. ठीक है, उसी में हमारा वो location होता है, उसको हम open करते हैं. कोई सा भी drive को open करते हैं, वहाँ कोई folder बनाते हैं और उस folder में हम ये अपना कोई सा भी data को रखते हैं. तो हम किसी भी physical driver में हम जा करके कोई सा भी हम अपना work देना दिया कर सकते हैं. Second data can be storage use or data by opposing allow the quick access of the data. ये तुरंत अपना work करना शुरू करता है. Temporary or temporary memory. It's a content and allows when the computer is on switch off. जैसे हम इसका work करते हैं तो ये क्या होता है, हमारा switch off data को loss कर जाता है. ठीक है, यहाँ पे हमारा जो भी कुछ होता है वो temporary include होता है. Next आता है हमारा role known as the read only memory. इसे हम read only memory के नाम से भी जानते हैं. जैसे हम कंप्यूटर को स्विच ऑन करते हैं, रिबूट करता है और हम सिर्फ अपना स्टार्ट कर सकते हैं रीड करने के लिए, पढ़ने के लिए. इट स्टोरेज डाटा ऑफ प्रोवाइड बाय द मैन्युफैक्चरर एंड ओनली ऑलवेज द रीड ऑफ द डाटा एंड कैन नॉट बी ऑफ चेंज. ऐसे हम पढ़ सकते हैं, इसको हम चेंज नहीं कर सकते. थर्ड इट इज अ परमानेंट और अ नॉन परमानेंट मेमोरी. इट्स कंटेंट आर रिटेन इवन व्हेन द कंप्यूटर इज स्विच ऑफ. इसे हम जब स्विच ऑफ करते हैं तो ये हमारा लॉस नहीं होता है. ठीक है, तो यही था हमारा रैम एंड रोम में डिफरेंस. रैम मतलब होता है हमारा रैंडम एक्सेस मेमोरी और रोम होता है रीड ओनली मेमोरी. थैंक यू एंड हैव अ नाइस डे.